तजाकिस्तान और अफगानिस्तान में आज यानी कि 23 फरवरी को भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए। भूकंप की तीव्रता 6.8 मापी गई और भूकंप के झटके चीन के सीमाही इलाके में भी महसूस किए गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक भूकंप की वजह से अब तक किसी के नुकसान की कोई खबर सामने नहीं आई, लेकिन भूकंप से चीन के सीमाही इलाके भी प्रभावित हुए। यहाँ के तजाकिस्तान के बॉर्डर के पास 7.2 तीव्रता के झटके महसूस किए गए। इसके साथ ही आपको बता दें कि हाल ही में तुर्की और सीरिया में भूकंप की वजह से भारी तबाही देखने को मिली थी, जिसकी वजह से हजारों इमारतें राख ही नहीं हुई बल्कि हजारों लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी और हजारों लोग घायल हुए। और इस मुश्किल वक्त में भारत ने भी मदद के लिए हाथ बढ़ाया था।